Hey व्हाट्सअप गाइस एंड अस्सलाम वालेकुम। टुडे इट्स अ न्यू व्लॉग। तो आज का व्लॉग कुछ इस बारे में है कि यार मेरा एक दोस्त एहसान रज़ा ऑफिशियल जिनका यूट्यूब चैनल है और उसने एक बाइक परचेज़ की है कराची से। तो उसकी बाइक भाई मैंने तो उसका निक नेम रख दिया बुलेट। तो बस उसी बाइक का कुछ सीन है, तो फिर चलते हैं उस बाइक की तरफ। ठीक है जी, फिर मिलते हैं आगे। तो बाइक का बताता चलूँ कि उसकी बाइक जो है वो है 100 सीसी है और उसका इंजन जो है बना हुआ है, पिस्टन वगैरह चेंज हुए हैं। बाकी गाड़ी एंड भाई जवाब नहीं है, गाड़ी सारे पैसे गाड़ी। दैट्स ये क्या है? ये बुलेट है, बुलेट। और है किस बंदे की? ये रहा पबजी लवर हमारा। एहसान भाई क्या हाल है आपके? अल्लाह का शुक्र, फर्स्ट क्लास है। तो सर बाइक देखिए आपकी, हम बड़े एक्साइटेड हुए हैं। भाई बाइक मुझे भी बहुत पसंद आई और बहुत ही अच्छी बाइक है। अच्छा मैंने भी अभी वीडियो इसकी बनानी थी। तो अभी देखो रात को मैंने इनका स्टेटस चेक किया व्हाट्सएप पर, मैंने इनको कांटेक्ट किया कि भाई मुझे मिलना है आपसे स्पेशली। और हमारे साथ अलियान भी है, बता दूँ ये रहा। आज बड़े दिनों बाद मेरे ब्लॉग में नज़र आया क्योंकि ये जलील इंसान काफ़ी टाइम से ब्लॉगिंग नहीं कर रहा था, थोड़ी भी है। और ये आज हमारे साथ है। तो और एक भाई हमारे साथ हैं, भाई का नाम असद अली। असद अली जी, असद अली भाई हमारे साथ हैं। मिर्ची 360 होते हैं ये एहसान के साथ। तो जी आज प्लान था और लॉकडाउन है तो आपको पता है सिचुएशन ऐसी है कि बाहर बस घूमने के अलावा और कुछ नहीं है। और कुछ नहीं। तो अब सीन ये है कि एहसान की बाइक है, इसकी गेम्स हो जाएँ तो फिर फाइनली तो गाइस आपने सीए सिनेमैटिक्स देखे, गेम्स देखी गाड़ी की। और एहसान भाई की बुलेट है, इन्होंने मतलब कल अभी उनसे बात करता हूँ, मैं आपको बताता हूँ कि इसने कब ली और कैसे ली, इसका माइंड कैसे बना। ये आ रहा है पीछे बुलेट और पीछे जो आ रही है हमारी हायाबूसा की लड़की आ रही है। और ये हायाबूसा हमारी है, हायाबूसा यार बुलेट है क्या है? मैं नहीं बताऊँगा। तो वेल एहसान, असद एंड मी एंड माय ब्रो। यार ये बंदा बहुत ख़राब कर रहा है, व्लॉगिंग नहीं कर रहा है, इसको बोलो। तो कमेंट करके बताओ कि व्लॉगिंग करनी चाहिए इसे। ठीक है, अभी हम चलते हैं आगे, फिर वहाँ से वापस उस साइड जाएंगे और फिर मैं आपको वहाँ मिलता हूँ आगे की तरफ। ठीक है जी। मिर्ची 360 पे बैठे हुए हैं लॉकडाउन के अंदर। भाई सब कुछ बंद है, कुछ नहीं मिलेगा। हम खाने पीने नहीं बैठे, हम यहाँ बात करने बैठे हैं। तो एहसान हमारे साथ है। हाँ, तो एहसान हमारे साथ है। एहसान से बात करते हैं गाड़ी के हवाले से कि इनका माइंड कैसे बना और गाड़ी कैसे ली, क्या हुआ, क्या सीन हुआ। तो एहसान सबसे पहले तो एक सवाल तुमसे कि ये गाड़ी तुम्हें पसंद कैसे है और तुमने कहाँ पर देखी? यार गाड़ी का एक शुरू से शौक़ था अल्टर का ना, ठीक है, पर इतनी गुंजाइश नहीं थी कि अल्टर करवा सकें या एक दिमाग लगा के इसको बना सके ना। तो मैं गया हुआ था कराची में मैंने एक दो बाइकें देखी अल्टर, जिसमें ये तो नहीं थी, दूसरी बाइकें थी। ठीक है। तो मेरा अचानक मूड बन गया अल्टर का ना, 125 अल्टर का। मैंने कहा यार लेनी है, जो 35,000 से 40,000 तक के मिलती है, जो पुराने मॉडल्स की कराची में। तो मैंने एक दोस्त को कॉल की, मैंने कहा यार ऐसे बाइक लेनी है, नवाबशाह में है। तो उसने कहा नवाबशाह में तो नहीं है, ऑल एक्स पे चला जाओ, उधर जो है ना बाइक ऐसी मिल जाती है। अच्छा। तो मैंने मॉडिफाई बाइक लिखा ऑल एक्स पे CD में। तो मैंने जब चेक की तो ये बाइक आई,
ये हमारी बुलेट, इसका नाम मैंने बुलेट दिया, वैसे एवेंजर्स वैसे इसका नाम है एवेंजर्स रेस। हाँ, एवेंजर्स रेस इसका नाम है। रेसर, ये एवेंजर्स रेसर है, ठीक है। हर चीज़ इसकी इम्पोर्टेड है। तो फिर तुमने OLX से उस बंदे से कांटेक्ट किया? OLX से उस बंदे से कांटेक्ट किया, वो जो डिमांड मांग रहा था उस डिमांड के मुताबिक उसको प्राइस दी, पैसे दिए, और उसके बाद ये बाइक जो है कराची से। तो अब तुम्हारी फीलिंग, अच्छा तो तुम्हारी फीलिंग क्या है इसके बारे में कि तुम्हें कैसा लगा? मैं फ़ोटो में इसको फ़ोटोशूट में जब मैंने बाइक को देखा तो इतनी खास मुझे थोड़ी नॉर्मल लगी, पर मैंने मंगवा ली। और जब रियल में जब मैंने चलाई ना तो बाइक का लुक था एक पूरे नवाबशाह सिटी में किसी की बाइक। चलो ठीक है, अभी एक सवाल इस और करते हैं कि अभी का क्या प्लान है? अभी मतलब क्या तुम्हें फीलिंग आ रही है इसकी चलाने के बाद? और ये फीलिंग ऐसी ज़बरदस्त है, इसको जब लेके रोड पे निकलता हूँ तो लोग देख रहे होते हैं। अच्छा, क्या बाइक है भाई जोड़े में आ जाते हैं, मतलब भाई जोड़े में आ जाते हैं। एक नवाबशाह सिटी में किसी के पास एक बाइक नहीं है ये वाली, और मैंने वो बाइक परचेज़ की है। अभी तक कई दोस्तों ने इसकी प्राइस भी लगाई है। अच्छा। कि मुझे दे दें, इतने दे दें, इतने दे दें, मतलब ज़्यादा ही उसकी प्राइस लगाई है, शौक जो उनको है। पर पूरे नवाबशाह सिटी में मेरे अलावा ये बाइक किसी पे मौजूद नहीं है। चलो खैर, बाकी भाई मेरा एक्सपीरियंस ये था, सिनेमैटिक में आपने देखा कि मुझे बहुत मज़ा आया इसकी बाइक चला के, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था, बहुत अच्छा लगा। और गाड़ी भी बाकायदा आला है भाई, मैंने तो उसका निकनेम रख दिया बुलेट, ठीक है। और इसका असल नाम है एवेंजर्स रेसर, ठीक है। तो वेल आलियान हमारे साथ, असद भाई, असद, ठीक है, सही ना, एहसान। तो फिर मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में। तो अभी थोड़ा बैठे हैं, बात करते हैं, फिर मिलते हैं आपसे, ठीक है।